ठीक है, अभी फर्स्ट इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे हम। ये मैंने लिया था स्पेशल बंडल, जो आपको दिख रहा है, GoPro Hero 8 ब्लैक में। इसमें हाइपर स्मूथ 2.0 है, ठीक है। तो मैंने एक्चुअली पहले ही खोल दिया था इसको, तो वापस से हम, अरे निकल इसको। A few moments later. हाँ, आराम से निकालेंगे। हाँ, ये एक्चुअली इसका जो ये ब्लैक पोर्शन है वो निकल गया था जब मैंने निकाला था, बट मेरे भाई ने निकाल दिया रहेगा। तो देखते हैं यहाँ पे बताया गया है मतलब कैसा निकालना है, जो इंस्ट्रक्शंस है। और ये खोलते हैं हम। ये है GoPro का स्टिकर, ये मैनुअल बुक्स, पढ़ना है तो पढ़ सकते हैं, कुछ भी जो भी है, जो भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए सब इसमें मिल जाएगा। हैव अ क्वेश्चन चैट विद आवर एक्सपर्ट्स एट gopro.com, आंसर, नो नीड टू रिटर्न टू स्टोर। ओके, हुआ है तो जाते आगे बढ़ते हम लोग। ये है चार्जिंग केबल, जैसे नॉर्मली मिलता है। और ओके, गॉट इट। ये है हेड पे लगाने के लिए, ये भी बता दूंगा वीडियो में कैसे क्या करना है। इसको भी साइड पे रखते हैं। ये एक माउंट मिला है एक्स्ट्रा 3M का, मतलब 3M की स्टिकर है इसके ऊपर। और क्या क्या है भाई इसमें, ये एक बैटरी, ये 2 बैटरी, और क्या है इसमें, माइक्रो SD एडेप्टर एंड प्लस 30, एक मिनट 32 GB का एक्सट्रीम वाला सैनडिस्क का मेमोरी कार्ड। ओके, ये भी साइड पे रखते हैं। ये तो एडेप्टर है जो कैमरे में लगता है। तो हम इसको पैक करते हैं अच्छे से। ओके, तो ये है हमारा GoPro Hero 8। तो पीछे से ये ऐसा दिखता है। इसके पीछे एक स्टिकर था जो मैंने, जब मैं चेक कर रहा था तब मैंने निकाल डाला था। इसको बहुत आराम से खोलना पड़ता है। तो यहाँ पे ये जो चीज़ दी गई है, ये माउंट के लिए दी गई है। ये जो है, यहाँ से आप बाइक पे लगाना है, हेलमेट पे लगाना है, किसी भी चीज़ पे आप लगा सकते हो, बट उसके लिए भी आपको एक माउंट लेना पड़ता है। यहाँ से खुलता है, हाँ यहाँ से खुलता है। यहाँ से पहले आपको नीचे के साइड पे पुल करना है। यहाँ से पुल किया, फिर ये अप साइड पे खोलना है। ओके, तो यहाँ पे दिया गया है बैटरी के लिए एक स्लॉट, एंड यहाँ पे मेमोरी कार्ड के लिए आई थिंक सो, और यहाँ पे चार्जिंग पोर्ट दिया गया है। ठीक है, तो मैंने चार्जिंग कर रखी थी, तो हम देखते हैं। और जब भी आप बैटरी को डालोगे, तो मैंने गलती से फर्स्ट टाइम, मुझे पता नहीं था, तो मैंने ऐसा डाल दिया था। तो ये क्या होता है, ऐसा डालने के बाद जो बैटरी का आगे वाला हिस्सा है वो थोड़ा बाहर के साइड, मतलब बोल सकते हैं आप अप साइड रह सकता है ऐसा, तो ये पूरा बंद नहीं होता है। अभी ये तो निकल गया, इसको बाद में लगा लेते हैं। तो आपको जब भी बैटरी डालना है GoPro 8 की, तो ये वाली साइड आपके सामने होनी चाहिए, और यहाँ से आपको ये अंदर डालनी है। ओके, और यहाँ से मेमोरी कार्ड डालना है। अभी डाल के दिखा देता हूँ। हो गया, तो स्टार्ट करते हैं GoPro। यहाँ पे पावर बटन है, यहाँ से, सॉरी ये पावर बटन नहीं है एक्चुअली, ये रिकॉर्डिंग बटन है। तो यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं, इसको प्रेस करके रखते हैं। हो गया, मैंने बराबर प्रेस नहीं किया था। ओके, तो हमारा स्टार्ट हो चुका है GoPro Hero 8, 100% बैटरी, और ये भी सिनेमैटिक मोड पे 1080p पिक्सल पे 60 fps पे वाइड मोड पे है। तो यहाँ से अगर आपको सेटिंग चेंज करना है, तो आप ये जो दिख रहे हैं यहाँ पे ऑप्शन W करके, यहाँ पे क्लिक कर सकते हो। असल कितनी हम मालूम है, तेरे बाप को मत सिखा, चल। A few moments later. इसके बहुत सारे एक्सेसरीज है, जैसे मैं लेते जाऊंगा आपको बताते जाऊंगा, और लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा इसकी। मैंने एक्चुअली ये ऑफलाइन परचेज़ किया था, ऑनलाइन भी है। तो मुझे ऑफलाइन में जब गया था मॉल में, तो मुझे इस पे डिस्काउंट मिला था। मीन्स ये मैंने लिया था 35,500 में,
और अगर आप नॉर्मल लेने जाओगे तो 31,000 तक मिल जाएगा। बट अगर आपको सब मिल रहा है, मैंने स्टिक नहीं दिखाया इसमें, स्टिक मैंने एक्चुअली उस पर रख दिया था, स्टिक के अंदर रखा था, सॉरी। तो ये स्टिक भी मिलती है उसके साथ। यहाँ से बढ़ती है और एक बढ़ती है, बस इतना ही। और ये आप इसको यूज़ कर सकते हैं एज अ स्टैंड, ट्राइपॉड की जैसे। ये हो गया यहाँ पे खड़ा। तो ये है बोया का माइक्रोफोन, स्पेशली ब्लॉगर्स यूज़ करते हैं। और चलो करते हैं अनबॉक्सिंग इसकी। वायर का तो करते हैं इसका अनबॉक्सिंग। जब आपके पास नाखून नहीं होता है तो भाई यही दिक्कत होती है। ये माइक दे दिया है एक, इसके ऊपर ये एकदम अच्छा लग रहा है, भालू जैसा एकदम, कुत्ते की पूछ रहे थे वैसे ही है। इसके अंदर माइक है। और ये क्या दिया गया है हमें, बोया का ही है, ब्रांडिंग किया हुआ बोया, ये भी है। देन है, अच्छा ये ऑडियो केबल है ये वाली, इस पे ये ऐसे अटैच होता है, समझ रहे हो आप? अब करके बताता हूँ। तो थोड़ा पहला आगे लेना पड़ेगा, तुमसे ना हो पाएगा। ये हो गया। मतलब ये कैमरे के ऊपर ऐसा रहेगा, पर आपको उसके लिए गोप्रो का और एक केस लेना पड़ेगा जो मैं आपको बता दूंगा। तो ये यहाँ पे ऐसा आएगा। इसको भी रखते साइड में। ये क्या है, ये भी मैनुअल, इसको भी करते साइड में। चलो फिर मिलते हैं घर पे। अभी क्या कुछ है ही नहीं, अभी हो गया वीडियो अपना बना के, प्रोडक्ट का अनबॉक्सिंग करेगा ना। तो अभी अपनी दूसरी चीज़ बाकी है भाई, DJI Mavic Mini, तो उसकी भी अनबॉक्सिंग करेंगे। और नेक्स्ट वीडियो में जल्दी डालूँगा। मुझे पता है मैंने बहुत लेट किया है इस टाइम, बहुत मतलब 20 दिन मैंने था, मैं कुछ बिज़ी था काम में, इसीलिए मैं कर नहीं पाया। बट अभी रेगुलरली हफ्ते में 2 वीडियोस तो डालूँगा ही डालूँगा। बाय बाय।